दोस्तों आज फिर एक बार और अभी देखो उधर की तरफ देखो कोई भी नहीं है। देखो अब देखना हॉर्न के साथ कैसे आएंगे। सिर्फ 3 हॉर्न मारूंगा 1 2 3 3 हॉर्न मारूंगा 3 ज्यादा नहीं मारे तो काउंट होगा देखना। कुछ नहीं ना मैंने आवाज लगाई। इसे तो कहते हैं आजा भाई। रब दिखता है यार आजा आजा आओ आओ क्या होता भाई आओ बुला रही है